अस्सलाम वालेकुम, जय हिंद, जय महाराष्ट्र। आज अपने पास में एल्यूमिनियम का मैकविल है, तो इस तरह बेंड हो जाए तो रिपेयर भी होता है। यहाँ से बेंड हो गया है, नजिकला थोड़ा नजिकला यहाँ से बेंड हो गया है थोड़ा दूर में। तो अभी इसे गर्म करके सीधा करेंगे। अभी तो बताते हैं आपको किस तरह होता है ये। प्लैटिना गाड़ी का मैकविल है, बेंड हो जाए तो गर्म करके सीधा भी हो जाता है। स्प्लेंडर है ना मैकविल। नहीं, मोबाइल के एकदम कंप्लीट करता है बराबर। नहीं दादा, आनंद है, आनंद। इस तरह होता है ये, सीधा गरम करके हो जाता है ये कंप्लीट।